नमस्कार, मैं हूं रवि गुप्ता और आज हम पढ़ेंगे साउंड्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स। जी हाँ, अंग्रेजी वर्णमाला में जो 26 लेटर्स हैं वो कौन कौन सी ध्वनियाँ बनाती हैं उसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें एवं चैनल को सब्सक्राइब करें। साउंड ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स, अंग्रेजी अक्षर और उनकी ध्वनियाँ। लेटर ए सेज ए apple, A says account, A says arm। इस प्रकार ए से 3 ध्वनियाँ निकलती हैं, ए, अ और आ। लेटर बी सेज बा। फॉर एग्जाम्पल बैट, बॉल। बी से बा की ध्वनि निकलती है। लेटर सी से 2 प्रकार की ध्वनि निकलेगी, का और सा। का जब सी के बाद वोवेल ए, ओ, यू आएगा तो सी का बनाएगा। फॉर एग्जाम्पल कैट, कैप, कप, कोट। सा जब सी के बाद वोवेल ई या आई और कॉन्सोनेंट वाई आएगा तो सी सा बनाएगा। फॉर एग्जाम्पल सिनेमा, सेंटर, साइकिल, साइक्लोन। लेटर डी सेज डा। फॉर एग्जाम्पल डॉग, डोर, डॉल, डांस। इस प्रकार डी से डा की ध्वनि निकलती है। लेटर ई से 2 प्रकार की ध्वनि निकलेगी, एग, एलिफेंट। ई सेज ईयर, इंग्लिश। इस प्रकार ई से 2 प्रकार की ध्वनि निकलेगी, ए और ई। लेटर एफ सेज फॉर एग्जाम्पल फैन, फादर, फॉक्स, फैमिली। फा के उच्चारण में होंठ आपस में स्पर्श नहीं होगा। फा और फा दोनों अलग अलग होते हैं। फा में जब हम किसी चीज़ को फा का उच्चारण करते हैं, जैसे फैन, तो उसमें पूरा फैन सुनाई देता है, लेकिन जब सही उच्चारण होता है फैन। जैसे हम कहते हैं आई एम फाइन, तो वो गलत हो जाएगा। और जब हम कहते हैं आई एम फाइन तो सही उच्चारण होगा। लेटर जी सेज गा। फॉर एग्जाम्पल गोट, गेस्ट। जी सेज जा। फॉर एग्जाम्पल जनरल। इस प्रकार लेटर जी से 2 प्रकार की ध्वनि निकलेगी, गा और जा। लेटर एच सेज हा। फॉर एग्जाम्पल हैन, हॉर्स, हैट। एच अन्य व अल्फ़ाबेट्स जैसे CH, KH, SH, GH लगाकर अन्य ध्वनियाँ भी बनाती है। CH से चा, KH से खा, SH से शा और GH से घा बनता है। लेटर आई सेज ई। फॉर एग्जाम्पल इनकम, इंडिया, इंक पॉट। आई सेज आई। फॉर एग्जाम्पल आइडिया, आइसक्रीम। इस प्रकार आई से 2 प्रकार की ध्वनि निकलेगी, ई और आई। लेटर जे सेज ज। फॉर एग्जाम्पल जग, जोकर, जैकेट, जंगल। इस प्रकार जे से जा की ध्वनि निकलती है। लेटर के सेज क। फॉर एग्जाम्पल काइट, किटन, की, किंग। इस प्रकार के से क की ध्वनि निकलती है। लेटर एल सेज ला। फॉर
इस प्रकार L से ला की ध्वनि निकलती है। लेटर M, M says ma, for example monkey, money, man, mango। इस प्रकार M से ma की ध्वनि निकलती है। लेटर N, N says na, for example nest, nose, nail, nice। इस प्रकार N से ना की ध्वनि निकलती है। लेटर O, O says O, for example open, old, onion। O says O, for example orange। O says A, for example other, another। O says wa, one, once। ओ से वा का उच्चारण सिर्फ दो शब्द में होता है वन और वंस के लिए। इस प्रकार ओ से चार ध्वनियाँ निकलती हैं, ओ, आ और वा। लेटर पी, पी सेज पा, पेन, पैरोट, पोटैटो, पोट। इस प्रकार पी से पा की ध्वनि निकलती है। लेटर क्यू, क्यू सेज क्वा, क्यू में अपनी कोई ध्वनि नहीं है। क्यू जब यू के साथ मिलती है तो वह क्वा ध्वनि बनाती है, जैसे क्वीन, क्वेश्चन। इस प्रकार क्यू से क्वा की ध्वनि निकलती है। लेटर आर, आर सेज रोज, रेड, रैबिट, रेस्ट। इस प्रकार आर से रा की ध्वनि निकलती है। लेटर एस, एस सेज सा, फॉर एग्जाम्पल सन, शाल्ट, सॉन्ग, सिट। इस प्रकार एस से सा की ध्वनि निकलती है। लेटर टी, टी सेज ट, फॉर एग्जाम्पल टाइगर, टेलीफोन, टीचर, टी। टी से ट की ध्वनि निकलती है। लेटर यू, यू सेज यू, यूनिट, यूनिफॉर्म, यूनिवर्सिटी। यू सेज अ, अम्ब्रेला, अननाउन। यू सेज यू, पुट। इस प्रकार आप देख सकते हैं यू से तीन प्रकार की ध्वनि निकलती है, यू, आ और उ। लेटर वी, वी सेज वा, फॉर एग्जाम्पल विक्ट्री, वैन, विलेज। लेटर डब्ल्यू, डब्ल्यू सेज वा, फॉर एग्जाम्पल वॉच, विंडो, वुमेन। इसमें उच्चारण करते समय होंठ गोल बनता है। वी और डब्लू में यही अंतर है कि डब्लू का जब हम उच्चारण करते हैं तो हमारा होंठ गोल हो जाता है। लेटर एक्स, एक्स सेज अक्स, आधा क और सा। फॉर एग्जाम्पल बॉक्स, फॉक्स, एक्समस। एक्स सेज ज, फॉर एग्जाम्पल जेरोक्स। इस प्रकार लेटर एक्स से दो प्रकार की ध्वनि निकलती है, अक्स और ज। लेटर वाई, वाई सेज या, फॉर एग्जाम्पल येलो, यस। वाई सेज ई, फॉर एग्जाम्पल हिस्ट्री, बेबी। वाई को सेमी वॉवेल भी कहा जाता है, जो कहीं कहीं पर ई की ध्वनि बनाती है, जैसे कि आप देख सकते हैं हिस्ट्री, बेबी, जिसमें वोवेल की तरह इसका उच्चारण हो रहा है। लेटर जेड, जेड से ज़, ज़ीरो, ज़ेब्रा, ज़िप।